नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक्निकल सोनू में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप कॉल करते हैं और आवाज़ नहीं आती है तो आप इस प्रॉब्लम को किस प्रकार फिक्स कर सकते हैं। तो हम आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है, यानी कि आपको अपने फ़ोन को एक बार ऑफ़ करके ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों, अगर आपको फिर कॉल करनी है, अगर फिर से आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको अपने फ़ोन का मैक चेक करना है। अगर मैक भी सही है फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, दोस्तों आपको अपने मोबाइल को किसी दुकानदार या किसी पास में दुकान हो जो रिपेयरिंग करता है मोबाइल की, आप उसको दिखा दीजिए। उसको दिखाने के बाद दोस्तों आपको बता देगा कि जो कमी होगी तो ठीक कर देगा दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करें।